हेलो कार। आज हम इंडियन हैचबैक के सामने खड़े हैं जिसका नाम है मारुति सुजुकी ऑल्टो और ये आप टॉप मॉडल VXI देख रहे हैं जिसकी प्राइस है 4,14,000। प्राइस की रेंज शुरू होती है 3,30,000 से और टॉप मॉडल की प्राइस है 4,14,000। VXI के नीचे दो वेरिएंट्स आता है LXI और STD। 2000 में लॉन्च हुई थी ऑल्टो और ये आप 2019 का सेकेंड जनरेशन देख रहे हैं। इंडिया में करीब 37 लाख ऑल्टो बिक चुकी है और ये मारुति सुजुकी का सबसे फेमस कार रह चुका है ऑल्टो। और ये नीचे वेंट्स मिलेंगे, ये पूरी प्लास्टिक बॉडी है और यहाँ पर नंबर प्लेट लगेगा और ये सुजुकी का लोगो और ये हेडलाइट्स LED नहीं है, सिंपली लाइट्स है इंडिकेटर्स के साथ और ये दो वाइपर्स और ये साइड व्यू मिरर्स, लाइट नहीं मिलता है और ये इंडिकेटर्स और ये ऊपर कुछ डिज़ाइन दी गई है कार को एरोडायनामिक रखने के लिए और ये एंटीना FM रेडियो के लिए। ब्लू, ब्लैक, रेड, सिल्वर और ग्रीन में आती है ऑल्टो। 3.4 मीटर लेंथ है, 1.4 मीटर हाइट है और 760 कर्व वेट है ऑल्टो की। सिर्फ पेट्रोल में आती है और यहाँ पर मिलता है 12 इंच का स्टील व्हील्स ट्यूबलेस टायर के साथ, फ्रंट में डिस्क ब्रेक और पीछे ड्रम ब्रेक्स और ये बॉडी साइड मोल्डिंग और ये एसेसरीज में विंडो वाइजर ऑल्टो की बैजिंग मिलती है बॉडी साइड मोल्डिंग में और ये कार की कुछ बैक लुक और ये हेडलाइट्स रियर का और ये ऑल्टो की बैजिंग, ये सुजुकी का लोगो और ये स्पॉइलर, यहाँ पर नंबर प्लेट्स लगेगा, सेंसर और कैमरा। टॉप मॉडल में सिर्फ आता है कैमरा और सेंसर। ये एग्जॉस्ट टेल पाइप। चलिए कार का बूट स्पेस देख लेते हैं। यहाँ पर आपको 177 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा, काफ़ी डिसेंट स्पेस है और ये पार्सल ट्रे और नीचे टूल किट। चलिए पैसेंजर डोर की तरफ चलते हैं और ये नीचे कुछ स्पेस दी गई है। ऑटो में आपको सिर्फ दो स्पीकर का ऑप्शन मिलता है जो कि फ्रंट में है और ये कुछ ऐसा दिखता है पैसेंजर सीट्स। यह ब्लैक सीट्स देख रहे हैं, ब्लैक एंड व्हाइट का भी ऑप्शन है एसेसरीज में, फैब्रिक का भी ऑप्शन आता है। ऊपर लाइट्स नहीं मिलता है पीछे के लिए। चलिए कार के अंदर एक बार बैठ लेते हैं और ये कुछ ऐसे दिखता है डैशबोर्ड ऑल्टो का, डुअल टोन फिनिश के साथ आती है, पावर स्टीयरिंग है, ये हैंडल्स और ये पीछे पार्सल ट्रे कोई भी सामान रखने के लिए और ये चाइल्ड लॉक का बटन्स। चलिए ड्राइवर साइड डोर की तरफ चलते हैं और ये ड्राइवर साइड डोर, नीचे स्पीकर मिलेगा और ये कुछ स्पेस दी गई है और ये नीचे भी स्पीकर और ये साइड व्यू मिरर कंट्रोल्स के बटन्स और ये ऑल्टो की स्कर्फ प्लेट और ये कुछ ऐसे दिखता है फर्स्ट रो ऑल्टो का। ये सीट्स ब्लैक देख रहे हैं, ब्लैक एंड व्हाइट का भी ऑप्शन है। ये ऑल्टो की बैजिंग और ये ऑल्टो की पैडल्स और ये फ्यूल लिड खोलने का बटन, ये लाइट्स के कंट्रोल्स और ये AC वेंट्स। चलिए गाड़ी के अंदर एक बार बैठ लेते हैं और ये मैनुअल हैंड ब्रेक और ये पावर विंडोज के बटन्स और ये 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ये आप पेट्रोल मॉडल देख रहे हैं, डीजल का ऑप्शन नहीं है इंडिया में अवेलेबल अभी और ये AC के कंट्रोल्स, हीटर का भी ऑप्शन है और ये ऑल्टो की म्यूजिक सिस्टम सपोर्ट करेगा CD, ऑक्स, पेन ड्राइव,
फ़ोन भी रिसीव करेगा। टॉप मॉडल में सिर्फ इनबिल्ट आता है म्यूजिक सिस्टम, बेस मॉडल में नहीं मिलेगा म्यूजिक सिस्टम। और ये कुछ डैशबोर्ड, गाड़ी में टोटल 2 एयरबैग्स मिलेगा फ्रंट में सिर्फ। और ये रियर कैमरा HD कैमरा है, सिर्फ टॉप मॉडल में आएगा कैमरा। और ये बीच में सुजुकी का लोगो, पावर स्टीयरिंग है, कोई बटन नहीं मिलेगा। और ये एयरबैग्स के बैजिंग, यहाँ पर भी एयरबैग्स का बैजिंग मिलेगा। और ये वाइपर्स के कंट्रोल्स, और ये लाइट्स के कंट्रोल्स। और ये कुछ ऐसे दिखता है ऑल्टो का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, 180 के टॉप स्पीड है। ये वीडियो को कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं। थैंक यू।